بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته I am Muhammad Idris, physics teacher from Uswa College Chakwal. Most welcome to first year physics class. Dear student, subscribe my YouTube channel for the latest video of your physics class. Now we come to our today lesson. Today's our lesson is about vector addition by rectangular components. Our topic is vector addition by rectangular components. वेक्टर एडिशन बाय रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स जी स्टूडेंट्स आप इससे पहले वेक्टर एडिशन के हवाले से स्टडी की है दैट इज हेड टू टेल रूल वेक्टर्स आर एडेड बाय हेड टू टेल रूल वी डिस्कस इन द स्टार्ट ऑफ दिस चैप्टर दैट वेक्टर्स आर डिफरेंट फ्रॉम द ऑर्डिनरी फ्रॉम स्केलर फिजिकल क्वांटिटी दीज आर नॉट एडेड बाय ऑर्डिनरी अरिथमेटिक रूल वेक्टर्स आर एडेड बाय हेड टू टेल रूल That is a vectors are added by head-to-tail rule. And head-to-tail rule is that draw the vectors in such a way that the head of first vector coincides with the tail of second vector, and then so on. And at the end, we draw a resultant vector with whose head coincides with the head of last vector and tail coincides with the tail of first vector. That was the vector addition by head-to-tail rule. Now, this means today our topic is, as I told you, vector addition by its rectangular components vector addition by rectangular components then it means that we will add the vector by use of its rectangular components we will find out we will add our vector by use of rectangular components so it means that we will take our vectors we will make the rectangular components and by use of adding rectangular component we will find out the our resultant of vectors with the use of head to tail rule so dear students first of all we discuss this diagram so there are dear students yahan consider two vectors in this diagram consider two vectors that is a and b so dear students ye aap paas kya This is a blue vector. That is a A vector, and this is a green vector. It is a B vector, which are making angle theta. This vector is making angle theta 1 here, and this green vector is making angle theta 2 here with x-axis, as shown in the figures. That is a vector A is making angle theta 1, and vector B is making angle theta 2 with x-axis, as shown in the diagram. Now these vectors are represented by that is A vector is represented by line OM. This is here in the diagram. This O to M. This is a A vector. It is represented by line OM. And B vector it is represented by line that is MP. This is a from M and this is a P. This is represented by line MP respectively. Mean we consider we here consider two vectors A and B which are represented by line OM and MP in this diagram. Clear okay, dear students. And after that, vector B is added to vector A by use head to tail rule. As I told you, we will use the here head to tail rule also, and we resolve these vector into rectangular components and then we add them. So. This is a vector A, blue vector, and then vector B is added to vector A. It means that head of A vector is coinciding with the tail of vector B. So here, this student of us vector B is. So here, vector A ka head it is coinciding with the tail of vector B, and then so on. Here only two vectors are there, so we use the head-to-tail rule, and then at end we draw a resultant vector. This pink color vector, it is a resultant vector. And resultant vector whose head is coincided with the head of last vector B vector is here last vector j. So we have said that its head is coincided with the vector B's head and tail is coincided with
ए वेक्टर टेल के साथ यहाँ पर हमने कंसाइड कर दिया है। तो ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर इज इक्वल टू क्या पास रिजल्टेंट वेक्टर ए आर वेक्टर इज इक्वल टू ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर द रिजल्टेंट ऑफ दीज वेक्टर दिस इज आर वेक्टर इज इक्वल टू ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर। यानी हमने क्या किया है फर्स्ट स्टेप में दो वेक्टर कंसिडर किए हैं ए और बी उनको रिप्रेजेंट करवाया ओ एम लाइन से और एम पी लाइन से। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप हमने क्या किया वेक्टर बी इज एडेड टू ए बाय हेड टू टेल रूल। तो ये हमने दी स्टूडेंट्स बी वेक्टर ए वेक्टर में ऐड किया बाय हेड टू टेल रूल और इसका जो रिजल्टेंट वेक्टर है इट इज आर वेक्टर इज इक्वल टू ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर इट इज रिप्रेजेंटेड बाय लाइन ओ पी। तो ये डी स्टूडेंट देखें ओ एंड पी या पर ओ से पी तक ये लाइन जो है इसे रिप्रेजेंट कर दिया गया है। जिसमें यहां तक तो आपने वेक्टर एडिशन जो पढ़ी है दैट इज द वेक्टर एडिशन बाय हेड टू टेल रूल ये आपका वो प्रीवियस टॉपिक ही है हमने वेक्टर एडिशन बाय हेड टू टेल रूल पढ़ी थी। यानी इसमें यहां तक अभी तक वेक्टर एडिशन बाय हेड टू टेल रूल है यानी वेक्टर्स को हमने हेड टू टेल रूल दैट ऐड किया है और उसका रिजल्टेंट लिया है ये आपका प्रीवियस टॉपिक आपने इससे पहले स्टडी कर चुके हैं। अब हमारे पास आज का जो टॉपिक है उसमें हमने कहा वेक्टर एडिशन बाय रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स यानी यहाँ पे हम क्या करें उसके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स यूज करेंगे। तो डी स्टूडेंट्स रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हम पहले लेसन बता चुके हैं द रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ दोस कंपोनेंट ऑफ वेक्टर व्हिच आर यूजुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर यानी ये क्या है तो एक दूसरे के साथ 90 डिग्री के एंगल बना रहे होते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं तो इसमें डी स्टूडेंट्स इस डायग्राम को हम देखते हैं तो इसमें देख रहे हैं कि हमने फर्ज किया लेट ए एक्स बी एक्स एंड आर एक्स आर द एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर्स ए वेक्टर बी एंड आर वेक्टर रेस्पेक्टिवली। रेस्पेक्टिव की मतलब क्या है बिलतरतीब यानी आप ये देख रहे हैं ये आपके पास है ए वेक्टर ब्लू कलर का इसका देखें एक्स कंपोनेंट ये आपका रेक्टेंगुलर कंपोनेंट यहाँ देखें रेक्टेंगुलर कंपोनेंट जैसे मैंने बताया इनमें एंगल कितना होता है 90 डिग्री का होता है। ये आप देखें ए वाई है और दूसरा क्या ये ए एक्स है ये दो क्या है रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ ए वेक्टर ए हैं दे आर मेकिंग 90 डिग्री एंगल विद ईच अदर यानी एक दूसरे के साथ क्या है ये 90 डिग्री के एंगल बना रहे हैं ए एक्स और ए वाई ये वेक्टर ए के दो कंपोनेंट है ए एक्स से मुराद उसका एक्स कंपोनेंट है ए वाई से मुराद क्या है वाई कंपोनेंट है और ये दोनों कंपोनेंट क्या करें 90 डिग्री के एंगल यहाँ पर बना रहे हैं। तो सो ये 90 डिग्री के एंगल बना रहे हैं सो दीज आर कॉल्ड रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ ए वेक्टर ए। अब इस डायग्राम में देखें तो हमने ए एक्स जो है ये एक्स कंपोनेंट है किसका वेक्टर ए का और फिर हमने यहाँ पे अंडरलाइन किया बी एक्स तो सो इट इज आर एक्स कंपोनेंट ऑफ बी वेक्टर तो ये आप देख रहे हैं ये हमने बी वेक्टर ऊपर लगा रखे तो ये इसका ये बी एक्स कंपोनेंट यहाँ पर मौजूद है जो कि इधर भी इसके हमने लिखा हुआ है यानी एम एस और क्यू आर के इक्विवेलेंट है। डायग्राम में देखें एम एस इज इक्वल टू क्यू आर ये देखें बी एक्स कंपोनेंट ये मैंने यहाँ टिक लगा दिए डी स्टूडेंट्स तो ये आपके पास का एक्स कंपोनेंट है वेक्टर बी का और इसी को ये एम एस लाइन के बराबर है और ये पैरेलल क्या है क्यू आर के इक्वल है जी तो हमने यहाँ पर से लिख दिया है यानी बी एक्स जो है एम एस इज इक्वल टू क्यू आर ये आपको उसमें पैरेलल है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ए एक्स का एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए है बी एक्स इट इज अ एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर बी एंड ये आप देख रहे हैं यहाँ पर यहाँ से लेके यहाँ तक आप पास है ओ आर लाइन है तो दैट इज रिप्रेजेंटिंग द एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर इट इज अ एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर रिस्पेक्टिवली ये मैंने लिखे ए एक्स बी एक्स एंड आर एक्स आर द एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए बी एंड आर रिस्पेक्टिवली। तो सो ये हमारे पास क्या है हमने ए वेक्टर का एक्स कंपोनेंट ले लिया दैट इज ए एक्स this is the ax this is the x component of vector a and this is the y x component of vector b and this is the x component of resultant vector r ye aapka pink color mein jo vector hai that is a resultant vector so dear students yahan tak aapko a quick question ho then you can ask question now dear students magnitude of x component बी एक्स दैट इज एक्स कंपोनेंट वेक्टर बी एंड आर एक्स दैट इज एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आर एक्स आर गिवन बाय लाइन ओ क्यू यानी हमारे पास बताया जा रहा है कि ए एक्स का मैग्नीट्यूड ओ क्यू लाइन से रिप्रेजेंट किया जा रही है आप देख रहे हैं या पास
ए एक्स का मैग्नीट्यूड ये देखें आप पास ओ क्यू लाइन से हम क्या कर रहे हैं रिप्रेजेंट कर रहे हैं जैसा कि हमें गिवन है। और उसके बाद क्या है जी एम एस ये देख रहे हैं आप एम एस ये आप पास क्या है मैग्नीट्यूड है बी एक्स कंपोनेंट का यह आप पास मैग्नीट्यूड है किसका बी एक्स कंपोनेंट का। इसी तरीके से आपके पास जो रिजल्टेंट वेक्टर आर एक्स है उसका एक्स कंपोनेंट उसे हमने किससे रिप्रेजेंट कर दिए ओ आर से रिप्रेजेंट किए स्टूडेंट। ये आप पास मॉडुलस साइन डाल के इसके अंदर मैग्नीट्यूड लिख दें तो ये एज ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड ही शो होता है। या सिंपली लाइट फेस लेटर से लिख दें तो भी ये एज ए मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर शो होता है। या मॉडुलस ऑफ वेक्टर जो है इट इज आल्सो शो द मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर में तो ये हमने मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर क्या कर लिया इसमें रिप्रेजेंट कर लिया। तो ये देख रहे हैं एम एस या इसमें देखें ये क्यू आर ये भी देखें आपस में पैरेलल है तो ये आप पास एम एस आर क्यू आर इट इज द इक्वल टू द बी एक्स मैग्नीट्यूड ऑफ बी एक्स तो सो ये हमने इससे रिप्रेजेंट करवाया गया। और ओ आर आप पास जैसे बता दिए कि ये जो है मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर। तो अब देखें डी स्टूडेंट डायग्राम से आप देख रहे हैं कह रहे हैं कि ये ओ आर वेक्टर जो है ये यहां से आप देखें ये ओ आर आर एक्स जो है ओ आर इज इक्वल टू सम ऑफ टू मैग्नीट्यूड दैट इज ओ क्यू ये ओ आर इट इज इक्वल टू दिस दैट इज अ ओ क्यू प्लस क्यू आर ये आप देख रहे हैं ओ आर या आप डायग्राम से देखें दैट इज द एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर ओ क्यू दैट इज अ ए एक्स दैट इज एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए एंड प्लस क्यू आर दैट इज अ एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर बी। तो आगे हमारे पास क्या है हमने क्या कर दिए क्यू ओ क्यू ऐसे ही है और ये आगे एम एस भी है क्योंकि ये आप पास जो है यहाँ पर क्यू आर ये इज इक्वल टू के एम एस के लिहाजा ये आप पास दोनों बी एक्स के इक्विवेलेंट है दैट इज एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर बी। तो सो डी स्टूडेंट्स हमने इनकी वैल्यू इंसर्ट कर दी ओ आर किसके बराबर था आर एक्स के बराबर है इस तरह ओ क्यू आप पास क्या ए एक्स है प्लस आप पास क्या एम एस किसके बराबर है बी एक्स के बराबर है। तो डी स्टूडेंट्स ये हमने देखा यानी आर एक्स जो है इट इज अ रिजल्टेंट ऑफ एक्स कंपोनेंट इज इक्वल टू द सम ऑफ ए एक्स दैट इज द x component of vector a plus bx which is the x component of vector b yani hamare paas result kya aaya yahan par the sum of magnitude of x component the sum of magnitude of x component of two vector is equal to the x component of the resultant vector yani hamare paas jo result aaya hai wo result kya hai कि सम ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स कंपोनेंट ऑफ टू वेक्टर इज इक्वल टू द एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट यानी दो वेक्टर का एक्स कंपोनेंट का जो सम है वो इज इक्वल टू किसके एक्स कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर की है। ये हमारे पास जो स्टूडेंट्स इसका मेन रिजल्ट आ गया ये इक्वेशन आप पास क्या है ये मेन इक्वेशन आ गई है यानी कि आप पास सम ऑफ टू एक्स कंपोनेंट दैट इज द ए एक्स कंपोनेंट प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ बी एक्स कंपोनेंट इट इज इक्वल टू द x component of a resultant vector. So, so ये dear students हमारे पास क्या है main result आ गया है इसमें अगर कोई question then you can ask. Similarly dear students जैसे कि हमने along x component ये process किया है इसी तरीके से ये along ये process along y component भी होगा along y axis भी होगा तो हमने let किया a y it is the y component of a vector ये देखें आप पास ये हमारे पास का ज्योमेट्रिक ये यह आप पास का इसका ए वाई दैट इज वाई कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए एंड बी वाई इज द वाई कंपोनेंट ऑफ वेक्टर बी ये हमारे पास क्या है वाई कंपोनेंट्स में टेक किए दैट इज एस पी पी एस ये आप पास क्या है वाई कंपोनेंट है और आर एस क्या इसमें वाई कंपोनेंट ऑफ ए वेक्टर है एंड आर वाई इट इज द वाई कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आर। तो इसमें वाई कंपोनेंट क्या है यहां से लिखें पी से लेकर एक्स तक यहाँ तक पी आर ने यह आप पास ये मैं यहाँ पे टिक कर रहा हूँ दैट इज अ वाई कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर दैट इज पी पी आर ने पी से आर तक जो फासला है दैट इज अ आर वाई कंपोनेंट आर वाई इट इज अ वाई कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आर। सो इनके जो मैग्नीट्यूड है ए वाई का जो मैग्नीट्यूड है
इट इज रिप्रेजेंटेड बाय एस आर जी, यहाँ पर ए वाई वेक्टर का मैग्नीट्यूड है, ए वाई कंपोनेंट का मैग्नीट्यूड है, इसको हमने रिप्रेजेंट किया है आर एस, यहाँ पर आर एस रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है जी। यहाँ पास आर एस किसके इक्वल है, ये देखें आर एस इज इक्वल टू क्यू एम के भी इक्वल है, ये आप देख रहे हैं, ये दोनों आपस में पैरेलल है। ये आपस आर एस इट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ ए वाई कंपोनेंट व्हिच इज आल्सो पैरेलल टू द मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कंपोनेंट व्हिच इज अ क्यू एम। तो ये आपस में ये देखेंगे, मैं यहाँ हाईलाइट कर रहा हूँ, ये दोनों आपस में क्या पैरेलल है, आर एस इज इक्वल टू क्यू एम, इट इज अ वाई कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए, दीज आर द मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए वाई। एंड देन पी एस, ये देखिए यहाँ पी से लेके एस तक ये जो डिस्टेंस है पी से एस तक, यह आपस के मैग्नीट्यूड ऑफ बी वाई एच, ये आप देख रहे हैं पी एस जो है इट इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ दिस बी वाई वेक्टर, एंड पी आर इट इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ आर वाई कंपोनेंट, यहाँ आप देख पी से लेके आर तक जो डिस्टेंस है इट इज अ मैग्नीट्यूड ऑफ आर वाई विच इज अ वाई कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर। तो ये डिस्टेंस हमने इस डायग्राम से देखें, इस डायग्राम से देखें डी स्टूडेंट्स, तो यहाँ इस डायग्राम में देख रहे हैं दैट इज ये पी आर, ये पी से लेके आर तक जो फासला है, ये पी से लेके आर तक जो फासला है इट इज रिप्रेजेंटेड बाई लाइन पी आर, ये पी आर इज इक्वल टू, यहाँ देखें ये पी आर इज इक्वल टू क्या, आर एस इज इक्वल टू आर एस प्लस क्या है पी एस, यह पास पी आर डिस्टेंस डायग्राम देख रहे, पी आर जो डिस्टेंस है इट इज इक्वल टू देख रहे डायग्राम दैट इज आर एस प्लस एस पी या पी एस। तो यहाँ आगे हमने क्या किया हुआ है, आर एस इज इक्वल टू क्यू एम लिखा हुआ, जैसे पहले बता चुका हूँ, तो यह पास आर एस इज इक्वल टू क्यू एम, क्योंकि ये दोनों क्या वर्टिकल है, ए एक्स ए वाई कंपोनेंट एक्चुअली यहाँ पर है, हमने उठा कर इसको इस जगह एडजस्ट किए ताकि हम दोनों कंपोनेंट्स एक सीध मरा के ऐड कर सके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स को, सोच लिया हमने की है, और हमने फिर कहा है कि आर एस जो है ये इक्वल है क्यू एम के, तो सो हमने क्या कर दी इनकी वैल्यू इंसर्ट कर दी, दैट इज पी आर इज इक्वल टू आर वाई एंड क्यू एम इज इक्वल टू ए वाई प्लस पी एस इज इक्वल टू बी वाई। तो हमने क्या कर लिया इसमें उनके वेक्टर्स इंसर्ट कर दिए, इनकी वैल्यू इंसर्ट कर दिए, आर वाई इज इक्वल टू ए वाई प्लस बी वाई, तो ये आपके पास है मेन इक्वेशन है इसकी। इसमें आगे स्टूडेंट्स आप रिजल्ट देख रहे हैं, रिजल्ट डिस्कस करते हैं, तो कह रहे जी सम ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कंपोनेंट, सम ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कंपोनेंट ऑफ टू वेक्टर दैट इज अ, जैसा कि पिछली स्लाइड मैंने बताया है दैट इज सम ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ वाई कंपोनेंट मीन ए वाई प्लस बी वाई इज इक्वल टू द वाई कंपोनेंट ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आर। तो यही आगे हमारे पास रिजल्ट लिखा हुआ है, द सम ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ y component of two vectors, y component two vector mean that is a y, the sum of magnitude of y component of two vector mean that is a y plus b y is equal to the y component of resultant mean is equal to r y। तो ये हमारे पास डिस्टेंट दो मेन रिजल्ट है, पहला रिजल्ट हमने क्या निकाला था r x is equal to, ये पिछली से पिछली स्लाइड में ये हमारे पास ये रिजल्ट हमने लिखा था, पहला रिजल्ट जो था ये था that is equation one, इसे भी क्या है It is R x is equal to A x plus B y, ये हमारा पहला रिजल्ट आया था along x axis के rectangular components किए थे हमने add किया, तो हमने ये बात की थी कि sum of the magnitude of x component of two vector it is equal to the x component of resultant, ये हमारा पहला रिजल्ट आया था। अब हमारे पास ये दूसरा रिजल्ट है, ये हमारे डी स्टूडेंट्स इसको हम इक्वेशन बिशप टू कह देते हैं, तो इसमें क्या है sum of the y component of two vector is equal to the y component of resultant vector r। तो ये देखें r y is equal to a y plus b y, ये हमारा क्या है second result है। तो अब इसी तरीके से आप देख रहे हैं r x and r y, तो dear students ये आप देख रहे हैं triangle o p r, या पास o O, P एंड R ट्राइंगल, तो ये आप O, P, R ट्राइंगल्स में देख रहे हैं कि ये आप पास R X कंपोनेंट है, जैसा कि यहाँ बताया गया है ये आपका R X कंपोनेंट है और ये आपका क्या है ये R Y कंपोनेंट है, कहते हैं ये जो दिन
आप पास रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आर एच, या पास आर एक्स एंड आर वाई दे आर द रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ वेक्टर आर। ये देख रहे हैं ये आपका वेक्टर आर है, ये क्यों रेक्टेंगुलर कंपोनेंट है ये देखें, यहाँ पर इनमें एंगल कितने का बना हुआ है ये देखें, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है यहाँ पर, ये आर एक्स और आर वाई में जो एंगल बन रहा है वो कितने डिग्री का बन रहा है, 90 डिग्री का बन रहा है। दीज आर द आर एक्स एंड आर वाई, दीज आर द रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ वेक्टर आर, आर एक्स एंड आर वाई दीज आर द रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऑफ आर आर वेक्टर, सो बिकॉज वाई दे हैव 90 डिग्री एंगल विद ईच अदर, सो वी कैन राइट देम दैट इज आर वेक्टर इज इक्वल टू आर एक्स आई, मीन आर एक्स इज एक्स कंपोनेंट ऑफ आर वेक्टर अलॉन्ग x axis, i यूनिट वेक्टर ये हमें बता रहा है, it is the x component of r vector, and r y, j यूनिट वेक्टर means it is representing direction of r y component along y axis। आगे हमने क्या कर दी, r x की वैल्यू इंसर्ट कर दी, r x की वैल्यू आप पिछली स्लाइड्स में ये देखें यहाँ पर देख के आए, r x इधर देखें इक्वेशन वन में ये वैल्यू हमने उठाई है, r x is equal to a x plus b x, ये वैल्यू उठाकर हमने इस इक्वेशन मैं डाल दिए, ये देखिए आर एक्स जो वैल्यू इंसर्ट कर दी, आर एक्स वैल्यू ए एक्स प्लस बी एक्स आई। इसी तरीके से आर वाई की वैल्यू पिछली स्लाइड से ये देखिए हमने आर वाई इज इक्वल टू इक्वेशन टू से ये वैल्यू उठाई, आर वाई इज इक्वल टू ए वाई प्लस बी वाई, ये वैल्यू हमने उठाकर क्या कर दी इस इक्वेशन में इंसर्ट कर दी, दैट इज ए वाई प्लस बी वाई, तो उसको हमारे पास क्या आर वैक्टर इज इक्वल टू क्या होगा, ए एक्स प्लस बी एक्स इंटू आई यूनिट वैक्टर, ये इसका एक्स कंपोनेंट बन गया, प्लस क्या है ए वाई बी वाई इंटू जे यूनिट वेक्टर, ये इसका वाई कंपोनेंट बन गया। ये आर एक्स और आर वाई ये याद रखें रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हैं, इसका मतलब क्या है, अब हमने रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स को ऐड करके जो रिजल्टेंट किए हैं तो दैट इज कॉल्ड वेक्टर एडिशन बाय रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स। पहले हमने वेक्टर्स को क्या किया, सिंपल तरीके से हेड टू टेल रूल के तहत ऐड किया था, फिर हमने क्या किए एक कंपोनेंट के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स यूज कर लिए, दैट इज ए एक्स ए और बी वेक्टर के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ले लिए ए एक्स एंड बी एक्स, उनको ऐड किया और हमने रिजल्ट फाइंड आउट किया दैट आर इक्वल टू द आर एक्स इज इक्वल टू ए एक्स प्लस बी एक्स, ये हमने डिराइव किया। फिर हमने अलॉन्ग वाई एक्सिस क्या किया, लेके इन दोनों कंपोनेंट्स को ए वाई और बी वाई, इन दोनों वेक्टर ए और बी के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ए वाई और बी वाई इन दोनों को ऐड करके हमने आर वाई हासिल किया, और यूं आर एक्स और आर वाई ये क्या है रिजल्टेंट वेक्टर के दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हैं, इनमें 90 डिग्री के एंगल है, तो सो ये आप पास क्या है, और इन रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स को ऐड करता हूँ रिजल्टेंट वेक्टर आर हासिल किया, तो सो दिस इज द वेक्टर एडिशन बाय रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स। नाउ डी स्टूडेंट्स फॉर द मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर जी, तो डी स्टूडेंट जैसा कि हमने वेक्टर एडिशन बाय रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स फाइंड आउट किए, अब हम इस रिजल्टेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो इसका मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करने के लिए स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं ये ट्राइंगल कंसीडर कर लें, दैट इज ओ पी एंड आर ट्राइंगल, ये हमारे पास राइट एंगल ट्राइंगल ओ पी आर ये हमने कंसीडर कर लिए, दैट इज अ कंसीडर राइट एंगल ट्राइंगल ओ पी आर, तो मैग्नीट्यूड के लिए हमने फिर क्या करना है, इस ट्राइंगल पे हमने पाइथागोरियन थ्योरम जो अप्लाई कर देना है, वी विल अप्लाई अ पाइथागोरियन थ्योरम, तो पाइथागोरियन थ्योरम इस ट्राइंगल में ओ पी आर ट्राइंगल में अप्लाई कर देते हैं, तो पाइथागोरियन थ्योरम आपने क्या पढ़ा था, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, दिस इज हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, ये हमने दोनों को जो है इस पर अप्लाई कर दिया जी, तो इस ट्राइंगल में देखें तो आपका हाइपोटेन्यूज क्या है, ओ पी लाइन है, ये देखें रिजल्टेंट वेक्टर ओ पी लाइन दैट इज योर हाइपोटेन्यूज, इसका स्क्वायर इज इक्वल टू क्या है बेस स्क्वायर, बेस के आपका ओ टू आर्च, ये यहाँ से लेके यहाँ तक आपका क्या है बेस है ओ आर लाइन, ये आपके पास बेस हाइपर बेस स्क्वायर प्लस क्या है परपेंडिकुलर के आपका पी से लेके आर तक ये सारा फासला है, ये देख लें ये आपका परपेंडिकुलर है इसका स्क्वायर जी, तो हमने वैल्यू इंसर्ट कर दी आर इसका मैग्नीट्यूड यानी हमने अप्लाई कर दी, क्योंकि हमने मैग्नीट्यूड यहाँ पर फाइंड आउट करना है, तो डी स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है, सो आर स्क्वायर इज इक्वल टू आर इज द मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर, ये देख रहे हैं तो यहाँ आपके पास क्या है आर इज द मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर, आर स्क्वायर इज इक्वल टू ये आपके पास क्या है ओ आर की जो वैल्यू है दैट इज द एक्स कंपोनेंट आर एक्स, और इसका मैग्नीट्यूड आर एक्स हमने लिख लिया आर एक्स स्क्वायर प्लस आर वाई स्क्वायर, तो सो हमारे पास क्या होगा, हम क्या करेंगे
हमें आर चाहिए मैग्नीट्यूड की वैल्यू, चाहे उसका स्केयर नहीं चाहिए, तो हमने क्या लेना है, दोनों तरफ स्केयर रूट ले लेना है और आर स्केयर और स्केयर रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर इक्वल टू आर आ जाएगा। आर का मैग्नीट्यूड इज इक्वल टू एक्स कंपोनेंट स्केयर प्लस वाई कंपोनेंट स्केयर एंड देन अबाउट स्केयर रूट। तो यूं हमारे पास क्या है, ये मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर का फार्मूला आ गया। और इसमें देखें, क्योंकि ये वेक्टर एडिशन बाय रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स है, तो यहाँ हमने क्या कर देने, वेक्टर के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ऐड कर देने। एक्स कंपोनेंट जो है उसके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स क्या थे, ए एक्स प्लस बी एक्स, जैसा कि हम ऊपर रिजल्ट में फाइंड आउट कर आए जी। इसी तरीके से आपके पास आर वाई के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट दैट इज आर वाई ए वाई प्लस बी वाई, इनका स्केयर। यूं हमारे पास क्या है, मैग्नीट्यूड का फार्मूला हमने क्या कर लिया, हासिल कर लिया जी। क्लियर हो गए डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, डायरेक्शन हमने फाइंड आउट करनी है। तो डायरेक्शन जो है, फॉर डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर, तो रिजल्टेंट वेक्टर डायरेक्शन हमने फाइंड आउट करनी है। तो इसके लिए भी हमें क्या करना होगा, एक राइट एंगल ट्राई एंगल जो है वो कंसिडर करनी होगी। ये हमारे पास क्या है, राइट एंगल ट्राई एंगल दैट इज ओ, दिस पी एंड देन दिस इज आर। राइट एंगल ट्राई एंगल ये हमारे पास मौजूद है। अब हमने क्या करना है, डायरेक्शन फाइंड करनी है रिजल्टेंट वेक्टर की। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं इसी ट्राइंगल में। ओ पी आर ट्राइंगल में हम क्या करेंगे, इस ऊपर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अप्लाई करेंगे। और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कौन सी, टेंजेंट थीटा जी। तो याद रखें स्टूडेंट, टेंजेंट थीटा हमेशा जो है वो क्या करती है, ये डायरेक्शन के लिए यूज होती है। इसका फॉर्मूला क्या है, परपेंडिकुलर अवर बेस। या हमने 10th क्लास में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के हवाले से काफी डिटेल में पढ़ा होगा। तो टेंजेंट थीटा इट इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अवर बेस। तो ये आप देखें, इसमें परपेंडिकुलर क्या है, ये आपस इस ट्राइंगल परपेंडिकुलर ये पी आर एच, ये आपस पी आर एंड डिवाइडेड बाय इट्स बेस ऑफ दिस ट्राइंगल दैट इज ओ आर। तो ये हमारे पास बेस ओ आर है, हमने वैल्यू इसमें पुट कर दी। पी आर आप पास क्या है, आर वाई के बराबर। ये देखें आर वाई इसकी वैल्यू पुट कर दी। ओ आर आप पास क्या है, आर एक्स की इक्वल है, हमने आर एक्स इसकी वैल्यू पुट कर दी। एंड ये आपस टेंजेंट थीटा इक्वल टू क्या बन गया, आर वाई अवर आर एक्स हो गया जी। अब हमने क्या करना है, हमें थीटा चाहिए, थीटा एंगल ये देख रहे हैं, ये आप पास ब्लैक कलर लिखा हुआ कि रिजल्टेंट वेक्टर का जो एंगल है एक्स एक्सिस के साथ क्या है, थीटा वन है। मैंने बताया था बिल्कुल स्टार्ट में कि ए वेक्टर जो है वो थीटा वन एंगल बना रहे हैं, बी वेक्टर थीटा टू एंगल बना रहे हैं, और रिजल्टेंट वेक्टर आप पास कौन सा एंगल बना रहे हैं, एंगल थीटा यहाँ बना रही है, मैंने हाईलाइट कर दिया जी। तो थीटा हमने लेना है, टैन इनवर्स लेना होगा, दैट इज आर वाई अवर आर एक्स का टैन इनवर्स। मतलब आपको आर वाई और आर एक्स की वैल्यू पता हो, इंसर्ट करके आप एंगल थीटा फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये आपके पास फार्मूला आ गया डायरेक्शन फाइंड आउट करने का। ये आपका जनरल फार्मूला है, अगर आपके पास रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हो तो आप आर एक्स आर वाई के रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स पुट करते हैं। आर वाई क्या ए वाई प्लस बी वाई, जैसे हम अभी फाइंड आउट कर रहे हैं। और ये आपके पास क्या ए एक्स प्लस बी एक्स आर एक्स के। तो यूं तरीके से स्टूडेंट्स हमने क्या कर लिए, इसके कंपोनेंट्स जो है वो फाइंड आउट कर लिए हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक अगर क्वेश्चन हो, देन यू कैन आस्क क्वेश्चन।